गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम इंग्लिश में पढ़ेंगे। कल हमने क्या पढ़ा था? फर्स्ट चैप्टर पढ़ा था। क्या पढ़ा था? फर्स्ट चैप्टर पढ़ा था। आज हम क्या पढ़ेंगे? सेकंड चैप्टर, साउंड ऑफ ए। साउंड किसका पढ़ेंगे? ए का। फोनिक्स साउंड ऑफ ए। ओके, तो आज हम पढ़ते हैं सेकंड चैप्टर। क्या पढ़ते हैं? चैप्टर सेकंड। ओके, साउंड ऑफ ए। साउंड ऑफ ए। किसका साउंड पढ़ेंगे? ए का साउंड। ओके, कल हमने पढ़ा था। कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने क्या? लेट्स रिवाइज। आज हम पढ़ेंगे सेकंड चैप्टर, साउंड ऑफ ए। किसका साउंड पढ़ेंगे? ए का साउंड। रीड द साउंड ऑफ ए। किसका साउंड पढ़ेंगे? ए का साउंड। ये क्या है? वेन, VAN, वेन। किसका साउंड आ रहा है? ए का। VAN, वेन। ये क्या है? पेन, PAN, पेन, पेन। किसका साउंड आ रहा है? ए का। ये क्या है? मेन, MAN, मेन, ये क्या है? फैन, FAN, फैन। किसका साउंड आ रहा है? ए का। ये क्या है? कार, कार। किसका साउंड आ रहा है? ए का। किसका साउंड आ रहा है कार में? ए का। CAR, कार। किसका साउंड आ रहा है? ए का। ये क्या है? जार, JAR, जार। किसका साउंड आ रहा है? ए का। JAR, जार। ये क्या है? रेट, रेट। किसका साउंड आ रहा है? ए का। किसका आ रहा है? ए का। ये क्या है? बेट, BAT, किसका साउंड आ रहा है? ए का। किसका आ रहा है? ए का। ये क्या है? केट, क्या है? केट, CAT, केट। किसका साउंड आ रहा है? ए का। किसका आ रहा है? ए का। ये क्या है? केप, क्या है? केप। किसका साउंड आ रहा है? ए का। CAP, केप, केप। ये क्या है? टेप, TAP, टेप। किसका साउंड आ रहा है? ए का। ये क्या है? मेट, मेट। किसका साउंड आ रहा है? ए का। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, ATE। किसका साउंड आएगा इसमें? ATE, SLATE, स्लेट, PLATE, प्लेट, DATE, डेट, LATE, लेट, STATE, स्टेट, SKAT, स्केट, स्केट, GATE, गेट, CRATE, क्रेट, क्रेट। रिपीट अगेन, SLATE, स्लेट, PLATE, प्लेट, DATE, डेट, LATE, लेट, STATE, स्टेट, SKAT, स्केट, GATE, गेट, CRATE, क्रेट। ओके, आपको क्या करना है? इनको साउंड ऑफ ए को अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है? अच्छे से स्पीक करना है और अपनी नोटबुक के अंदर इनको अच्छे से राइट करना है। इनको अपनी बुक से अच्छे से स्पीक करोगे। ये क्या है? एन, क्या है? एन, साउंड ऑफ ए है और इसमें क्या है? एन, VAN, वेन, TAN, टेन, FAN, फैन, RAN, रैन, CAN,
N केन, BAN बेन, MAN मेन, PAN पेन, PAN पेन। ओके, क्या करोगे आप इनको अच्छे से स्पीक करोगे, क्या करोगे अच्छे से स्पीक करोगे और अच्छे से अपनी नोटबुक में राइट करोगे। क्या करोगे अपनी नोटबुक में राइट करोगे, साउंड ऑफ ए को अच्छे से लर्न करोगे, अच्छे से स्पीक करोगे और इनको अच्छे से राइट करोगे। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, नेक्स्ट हम कल पढ़ाएंगे। ओके, इनको अच्छे से राइट कर लेना, इनको बार बार स्पीक करना है। क्या करना है, बार बार स्पीक करना है और इनको अच्छे से लर्न करना है और अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करना है। क्या करना है, राइट करना है। नेक्स्ट चैप्टर हम इसी का कल पढ़ेंगे। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। थैंक यू बच्चों।